ये दादी ताजे लड्डुओं को बनाती है, फिर सभी लड्डुओं को मजे से खा जाती है। लेकिन फिर भी दादी का पेट नहीं भरता तो दादी बिल्ली के पास जाती है और बिल्ली से खाना लाने के लिए कहती है। बिल्ली डर जाती है और एक पैसे का पेड़ को लगाती है। फिर बिल्ली हर दिन उसी पैसे के पेड़ पर पानी को डालती है। अब पैसे का पेड़ बड़ा हो जाता है और बिल्ली पैसे को तोड़कर बाजार में दादी के लिए खाना लेने के लिए निकल जाती है। लेकिन तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है और पैसे का पेड़ तेज हवा से टूटकर नष्ट हो जाता है। अब बिल्ली जब वापस आती है तो पेड़ को देखकर बहुत ही रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।